मिलिट्री वालों की AK-47 है, उसी तरीके से हमारे पास भी एक औजार है जिसको हम ये कैरोप्रैक्टिक गन बोलते हैं। आप दुश्मन का खात्मा अपनी बंदूक से करते हैं, हम पेन का खात्मा इस तरीके की एडजस्टर इम्पल्सर से करते हैं। जिस तरीके से आपको लोकेट करना पड़ता है दुश्मन को, उसी तरीके से हमें भी मैल अलाइनमेंट जो है लोकेट करनी पड़ती है। ये देखना पड़ता है कि दुश्मन है कहाँ। आप दूरबीन से देखते हैं, हम हाथों की उंगलियों से देखते हैं। हम महसूस करते हैं यही चीज़ हाथों के टिप से, उंगलियों के टिप से। जिस तरीके से आप सैनिक जो है सब चोटियों की खबर रखता है, हम भी इसी तरीके से जो इंसान की बॉडी के अंदर कुछ चोटियां बन जाती हैं या कुछ इम्बैलेंस हो जाता है, कुछ आगे पीछे हो जाता है या ऊपर नीचे हो जाता है, उसका ध्यान रखते हैं। आप भी ये ट्रिगर पे उंगली दबाते हुए बहुत सावधानी से दबाते हैं, हम भी कुछ उसी तरीके से ट्रिगर दबाते हुए आपके शरीर के अंदर जो ऊंचाई नीचाई है उसको ध्यान में रखते हुए ये ट्रिगर दबाते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है, आपकी गोली से आदमी ख़त्म हो सकता है। हम सिविलियन आदमी हैं, हमारी गोली से एटलीस्ट आदमी का सिर्फ दर्द ख़त्म होता है, आदमी ख़त्म नहीं होगा। और मैं सैल्यूट करता हूँ अपने सभी जवानों को जो -8 डिग्री टेम्परेचर पर बॉर्डर पर खड़े रहते हैं। अभी जब मैं श्रीनगर पहुंचा, कुछ 2-4 घंटे तो मुझे ठीक लगा, लेकिन उसके बाद मौसम बहुत ठंडा था। ठीक है तो सर।